गाय और उसके बच्चे रोज खेतों में मेहनत करते हैं। धीरे धीरे मक्का का पौधा बढ़ता है। धीरे धीरे मक्का का पौधा बढ़ता है। एक दिन खेतों में बंदर आ जाता है। तभी बंदर ने सारा मक्का काट देती है। गाय सब कुछ देखती है और उसके पास जाती है। तभी बंदर ने गाय को तलवार से मार देती है। ये सब देख के बछड़ा जोर जोर से रोने लगता है और पुलिस को फोन कर देता है। तभी पुलिस वाले आते हैं। गाय को रोता हुआ देखकर पुलिस वाले भावुक हो जाते हैं और बंदर को ले जाता है। और फिर भी गाय रोने लगती है क्योंकि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया।